बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं एक कीवे की रेमेडी बता रही हूँ। आजकल स्मोक फैली हुई है और स्मोक की वजह से काफ़ी तकलीफ़ होती है बुज़ुर्गों को, बच्चों को सांस लेने में। गले का इन्फेक्शन फैल रहा है, स्पेशली जिनको दमा है उनको बहुत ज़्यादा सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है। तो मैं एक रेमेडी बताती हूँ और काफ़ी रिलीफ देगा मरीज़ों को। और सुबह शाम बना कर दें फैमिली को। ये मैंने मोटी इलायची ली है और मोटी इलायची लेकर इसके मैंने दाने निकाले हैं, सिर्फ ये इसका छिलका नहीं। अदरक है, अदरक मैंने पीसेस कर दी है। 1 इंच अदरक लेकर छिलका मैंने नहीं उतारा। और ये एक चुटकी मैंने अजवाइन की ली है और 1 ही पिंच मैंने इसमें हल्दी ली है। और इसमें मैं गुड़ डाल रही हूँ। अगर शहद डालना हो तो वो जब नीम गर्म होता है तब डाला करें, वैसे शहद की तासीर ख़त्म हो जाती है गर्म चीज़ में डालते हैं। ये सारी चीज़ें बलगम दूर करेंगी, गला साफ़ करेंगी। और बच्चों को जो 1 साल से बड़े बच्चे हैं उनको दें, और वो भी कप का चौथा हिस्सा। और बुज़ुर्गों को भी दें, खुद भी पिएं सुबह शाम। अभी ये अच्छी तरह होगा, इसमें बॉईल होगा। मैं इसको ढाँप कर रखती हूँ। मैंने इसको ढाँप कर रखा था, फिर अच्छी तरह मैंने इसको बॉईल आने तक पकाया है। अब इसको उतारते हैं और छान कर कप में डालते हैं। छान कर डालते हैं। इसे बनाएं, सुबह शाम बच्चों को, बुज़ुर्गों को दें। और ताकि सांस लेने में जो तकलीफ़ हो रही है, बलगम बन रहा है, रिलीफ मिले। और मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सब इससे फ़ायदा उठा सकें। ये चारों चीज़ें जो मैंने डाली हैं ये सीने से बलगम को निकालती हैं, सांस की नाली में जो फंसा बलगम होता है उसको आराम देती है, और सांस लेने में तकलीफ़ जो होती है वो उसको दूर करती है, एनर्जी बूस्ट करती है। और अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।